इमाम अहमद रज़ा अहले ईमान की हिफाजत के लिए 24 घंटे के अंदर तकरीबन 2 घंटा से 2.5 घंटा आराम करते थे और 22 घंटे के लगभग जो है कुरान और सुन्नत की हिफाजत के लिए, तालीमात नबवी को आम करने के लिए, फ़िक़्ह के मसाइल को आम करने के लिए, हर परेशान हाल की परेशानी को दूर करने के लिए मेरे अहमद रज़ा ने जो है अपना रात दिन खर्चा कर दिया, सिर्फ इस नीयत के साथ कि अल्लाह राज़ी हो जाए, अल्लाह का हबीब राज़ी हो जाए। इसलिए अपने मशहूर ज़माना सलाम काबे के बद्रुद्दजा के मक्ता में कहते हैं, काम वो ले लीजिए, काम वो ले लीजिए तुमको जो राजी करे। दुनिया को राजी करना मकसद नहीं था, बल्कि नबी की बारगाह में अर्ज करते हैं, काम वो ले लीजिए तुमको जो राजी करे। ठीक हो नामे रजा तुम पे करोड़ों दरूद, ठीक हो नामे रजा तुम पे करोड़ों दरूद। एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक व सल्लिम सलातो व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, इमाम अहमद रज़ा नबी करीम अलैहिस्सलाम की सुन्नतों से बेपनाह मोहब्बत करते थे। पूरी ज़िंदगी आपने कभी अपनी नमाज कज़ा नहीं फरमाई, पूरी ज़िंदगी आपने कभी नमाज कज़ा नहीं फरमाई। आप ट्रेन में सफ़र करते थे तो ट्रेन में इस तरह से सफ़र करते थे कि आप पूरा टाइम निकाल लेते थे कि ये ट्रेन कितने बजे कहाँ रुकेगी और वह कौन सी नमाज का वक्त होगा, उसी हिसाब से आप चलते थे। यहाँ तक कि आपने पहले भी इससे सुना होगा कि एक मौके पर नमाज का वक्त हो गया, आप ट्रेन से नीचे उतरे और आपने स्टेशन के अंदर ही अल्लाह अल्लाह नियत बांध करके आपके पीछे गुलामों की जो एक लाइन लग गई और सबों ने नमाज की नियत बांध लिया। और ऐसा मामला हुआ कि गाड़ी के चलने का वक्त हो गया, गाड़ी ने सीटी भी बजा दिया, हॉर्न बजा दिया और ड्राइवर ने स्टार्ट भी कर दिया, मगर गाड़ी एक आन के लिए आगे बढ़ने के लिए तैयार नहीं। एक आन के लिए आपने एक क्लिप भी देखा होगा कि स्टेशन में नियत बांध के खड़े हैं और गाड़ी चल रही है, तो पहला मुक्तदी दौरा, दूसरा मुक्तदी दौरा, तीसरा मुक्तदी दौरा, अभी रकत पूरी ना हुई थी कि इमाम जूता लेके दौड़ रहा है। ये वो लोग थे जो कहते नमाज नमाज, मगर नमाज किस इत्मीनान से पढ़नी चाहिए इमाम अहमद रज़ा बता रहे हैं। नियत बांध लिया, अल्लाह अल्लाह, गाड़ी छूटे, सामान छूटे, कोई फिक्र नहीं है। अभी फिक्र है तो सिर्फ एक ही फिक्र है कि नमाज वक्त पे अदा हो जाए, नमाज वक्त पे अदा हो जाए, एक ही फिक्र है। प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, जब गाड़ी स्टार्ट किया गया मगर गाड़ी हिलने के लिए तैयार नहीं, स्टेशन मास्टर आ गया, पूरे वर्कर आगे चेक किया जा, मशीन बिल्कुल क्लियर है, बाकी गाड़ी आगे चल क्यों नहीं रही है। इतने में एक की नज़र अल्लाह अल्लाह इमाम अहमद रज़ा के चेहरे पे पड़ती है। चेहरे पे इतना नूर था कि देख के खुदा याद आ गया और उसने कहा, लोगों गाड़ी के पार्ट की कोई खराबी नहीं है, ये इस अल्लाह वाले का जो है करम है, इनकी करामत है कि इसकी वजह से अल्लाह ने गाड़ी को रुकवा दिया है। और ये नबी की हदीस हमें बता रही है, मन काना लिल्लाह कान अल्लाहु लहू, जो अल्लाह का हो जाता है सारी खुदाई उसकी हो जाती है। अल्लाह की तरफ से ये इनाम मिला, मेरे अहमद रज़ा तूने मेरे फर्ज की जो है बजा आवरी के लिए इतना कोशिश किया है, तो मैं तेरे लिए इतना कर देता हूं कि गाड़ी को स्टेशन पे रुकवा देता हूं। और गाड़ी रुकी रही। जब इमाम अहमद रज़ा खान अली रहमत रिजवान अपनी मुहिब्बिन के साथ नमाज से फारिग हुए, दुआ से फारिग हुए और फिर इत्मीनान से आपने गाड़ी पे कदम रखा, आपका बैठना था, गाड़ी रवाना हो जाती है, गाड़ी रवाना हो जाती है। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, मन काना लिल्लाह कान अल्लाहु लहू, जो अल्लाह का हो जाता है अल्लाह उसका हो जाता है।
और जिसका अल्लाह हो जाता है सारी खुदाई उसके कदमों में नजर आती है। दुरूद पाक पढ़, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातो व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, इमाम अहमद रजा खान अलैहि रहमत रिजवान, अल्लाह अल्लाह, आखिरी अय्याम में जब आपके कदमों में ताकत नहीं रही खड़ा होने के लिए, आपको चेयर के ऊपर, कुर्सी के ऊपर बैठा करके मस्जिद ले जाया जाता था। और जब आप मस्जिद में पहुंचते थे और मुकब्बिर तकबीर देता था और इमाम तकबीर तहरीमा के लिए अल्लाह अकबर बुलंद करता था, अल्लाह अल्लाह, कदमों में ताकत आ जाती थी और फर्ज नमाज खड़े होकर अदा फरमाते थे। ये नमाज से मोहब्बत थी कि बेजान कदमों में जान आ जाती थी। और यही तो पैगाम साहबा की जिंदगी से मिलता है। एक साहबी गालिबन हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास के ताल्लुक से आता है, अल्लाह अल्लाह, कि आपके आखिरी उम्र में आंखों की बीनाई चली गई। एक गुलाम था जो आपको नमाज के लिए हाथ पकड़कर मस्जिद नबवी में ले जाता था। एक दिन इत्तेफाक ऐसा हुआ कि गुलाम नमाज के टाइम में कहीं चला गया और आवाज दिया, कोई सामने था नहीं। आप जो है रोने लगे, ऐ परवरदिगार, कहीं आंखों की बीनाई की वजह से मैं महशर में रुसवा ना हो जाऊं। इस तरह से रोए, इस तरह से रोए कि आपके रोने पर रब को प्यार आ गया और अल्लाह ने आंखों की बीनाई अता फरमा दिया, आंखों की बीनाई अता फरमा दिया। आप मस्जिद में आए और आने के बाद नमाज बजमात अदा फरमाई। जब नमाज बजमात अदा फरमाई, आंखों की रोशनी चली गई, आंखों की रोशनी चली गई। फिर उसके बाद ये मामूल बन गया कि हर फर्ज नमाज के वक्त आंखों में रोशनी आती थी और नमाज से फारिग होने के बाद रोशनी चली जाती थी। ये नमाज से मोहब्बत थी मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों। ये नमाज से मोहब्बत थी कि हजरत अली के लिए डूबा हुआ सूरज पलट आ गया। और आज हम हैं नमाज से मोहब्बत करने वाले, अलियाज़ु बिल्लाहि ताला, मस्जिद के दरो दीवार बाद रमजान नमाजियों की मुंतजिर है। आज की सुबह की बात है कि 10 से 12 आदमी नमाज सुबह में थे। अल्लाह अल्लाह, मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, याद रखना कल महशर के मैदान में जन्नती जन्नत की तरफ जा रहे होंगे, जहन्नमी जहन्नम की तरफ जा रहे होंगे। अचानक अहले जन्नत में से कोई शनासा जहन्नमियों में से मिलेगा। उस जहन्नमियों से जन्नती सवाल करेगा, मा सलककुम फी सकर, ए इंसान, तुझे किसने जहन्नम में पहुंचा दिया? तुम किस वजह से जहन्नम के शिकार हो गए? तुम किस वजह से जहन्नम में जा रहे हो? अल्लाह अल्लाह, कुरान में रब बयान फरमाता है कि वो हसरत के साथ जहन्नमी जवाबन अर्ज करेगा, लम नको मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। ये कुरान कह रहा है, मेरे घर की बोली नहीं है, मेरे बाप की बोली नहीं है, ये कुरान पाक की बोली है। मेरा रब कुरान में कह रहा है कि जहन्नमियों से जन्नती पूछेगा, किस अमल की बुनियाद पर जहन्नम में जा रहे हो? वो जहन्नमी हसरत के साथ कहेगा, लम नकू मिनल मुसल्लीन, हम नमाज नहीं पढ़ते थे, हम नमाज नहीं पढ़ते थे। मेरे दोस्तों, रमज़ान अल मुबारक का महीना था, हर तरफ रोशनी ही रोशनी थी, हर तरफ समा ही समा था, हर तरफ बहार ही बहार थी। ईद का चांद क्या निकला कि नमाजी गायब हो गए, मस्जिद के दरो दीवार मुंतजिर है। ऐ प्यारे आका के प्यारे दीवानों, नमाज बड़ी अहमियत की हामिल है। नमाज का जब तक हम पाबंद थे, अल्लाह ने हमें कामयाबी अता फरमाया। जब से नमाज को हमने जो है अल्लाह अल्लाह एक शौक के तौर पर नहीं बल्कि एक रस्म बना लिया है, तब से हम जलील भी हो रहे हैं, रुसवा भी हो रहे हैं।